हेलो जी, राम राम जी, सारा है। स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। और आज फिर से आ गई हूँ आपके साथ एक और वीडियो शेयर करने। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक घरेलू उपाय, घरेलू नुस्खा, जो कि है खांसी के लिए बहुत ही कारगर है। और खांसी के लिए हम जिंजर कैंडी बनाएंगे और उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बने रहिएगा वीडियो में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना।